मुझ बर्बाद शख्स को देखकर पूछते हैं लोग, मुझ बर्बाद शख्स को देखकर पूछते हैं लोग, कातिब इश्क में सबका हाल ऐसा होना। उसको देखा तो मैं समझा हो सकता है एक इंसान भी पूरी दुनिया हो सकता है कि मुझको मेरे साथ अकेला मत छोड़ा कर, मुझको मेरे साथ अकेला मत छोड़ा कर, मेरा अपने आप से झगड़ा हो गया। मुझ पे तेरी तमन्ना का इल्जाम साबित न होता तो सब ठीक था। जमाना तेरी रोशनी के तसलसल की कस्में उठाता है और मैं तेरे साथ रह के भी तारीकियों के तनाजों में मारा गया। मुझ पे नजर करम कर, मुखातिब हो मुझसे, मुझे ये बता मैं तेरा कौन हूँ। इस ताल्लुक की क्यारी में उगते हुए फूल को नाम दे। मुझको तेरी मोहब्बत पे शक तो नहीं, पर मेरे नाम से तेरे सीने में रखी हुई ईंट धड़के तो मानो। कब तक मैं तेरी खामोशी से यूं ही अपनी मर्जी के मतलब निकालूंगा। मुझको आवाज दे चाहे वो मेरे हक में बुरी हो। तेरी आवाज सुनने की ख्वाहिश में कानों के पर्दे खींचे जा रहे हैं। बोल दे कुछ भी जो तेरा जी चाहे, बोलना। तेरे होंठों पे मकड़ी के जालों के जमने का दुख तो बहरहाल मुझको हमेशा रहेगा। तूने चुप ही अगर साधनी थी तो इजहार ही क्यों किया था। ये तो ऐसे है बचपन में जैसे कहीं खेलते खेलते कोई किसी को स्टैचू कहे और फिर उम्र भर उसको मुड़कर न देखे। देखता रहता हूँ उस चेहरे को खामोशी से, देखता रहता हूँ उस चेहरे को खामोशी से, सोचता रहता हूँ फिर जो मेरी हैसियत है। नफीस लोगों की होती है हर अदा भी नफीस, ज्यादा गुस्से में हूं तो गुलाब मारते हैं। हमारे काम की शय तो नहीं मगर फिर भी कहा है तूने तो हम जिंदगी गुजारते हैं। आप हो जाइए खफा अगर होना है, आप हो जाइए खफा अगर होना है, पर ये तो सोचिए फिर मेरा क्या होना है, पर ये तो सोचिए फिर मेरा क्या होना है। उसने बस इतना कहा इश्क माँ बाप से बढ़कर नहीं होता, उसने बस इतना कहा इश्क माँ बाप से बढ़कर नहीं होता। मैं समझ गया अब जुदा होना। तू हमें उन दिनों में क्यों ना मिला, तू हमें उन दिनों में क्यों ना मिला जब हमें शौक थे संवरने के। हमने जीने की उम्र में सरवर पाल रखे हैं शौक मरने के। उसने 2-4 कर दिया मुझको, ज़हनी बीमार कर दिया मुझको। उसने 2-4 कर दिया मुझको, ज़हनी बीमार कर दिया मुझको। क्यों नहीं दस्तरस में मेरे तू, क्यों नहीं दस्तरस में मेरे तू, क्यों तलबगार कर दिया मुझको। कभी पत्थर कभी खुदा उसने चाहा जो यार कर दिया मुझको। उससे कोई सवाल मत करना, उससे कोई सवाल मत करना, उसने इनकार कर दिया मुझको। एक इंसान ही तो मांगा था, एक इंसान ही तो मांगा था, उसको बीमार कर दिया मुझको। ਉਹ ਤੱਕਦਾ ਏ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਏ, ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਰੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਸੜਕ ਤੇ ਉਹ ਟੁਰਦਾ ਏ ਐਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਨਹਿਰ 'ਚ ਫੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਹੱਟੀ ਦਾ ਬੂਆ ਜਿਹੜਾ ਆਵੇ ਖੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਏ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ।
फिर की होया जे मैं रोया भरिया बर्तन डुल जाता है। वो पूछता है क्या तुम जान भी दे सकते हो मेरे लिए। वो पूछता है क्या तुम जान भी दे सकते हो मेरे लिए। यार उसे समझाओ मुझे आजमाया तो रोएगा। सो रहेंगे कि जागते रहेंगे, हम तेरे ख्वाब देखते रहेंगे। लौटना कब है तूने पर तुझको आदतन ही पुकारते रहेंगे। एक मुद्दत हुई है तुझसे मिले, तू तो कहता था राबते रहेंगे। बाकी सब तो ठीक है पर तूने बेहया क्यों कहा मुझे। बाकी सब तो ठीक है पर तूने बेहया क्यों कहा मुझे। वो तेरा दुपट्टा सरकने पर नजरें किसने झुकाई थी। हम तो अब हैं ही मगर काश हमारे जैसे। हम तो अब हैं ही मगर काश हमारे जैसे। दर बदर होने से पहले ही संभाले जाए।